बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हेल्थ टिप्स इन उर्दू में आपकी बाजी आपकी खिदमत में हाज़िर है। और मैं आपको जिस बीमारी के बारे में बता रही हूँ वो खांसी है। खांसी किस तरह इंसान को लगती है? खांसी जो है वो बहुत सी चीज़ें खाने से लग जाती है, तली हुई चीज़ें। और जैसे भई पराठे खा लिए उसके ऊपर पानी पी लिया, चावल खा लिए उसके ऊपर पानी पी लिया, या खट्टी चीज़ें हैं जो कोई भी खट्टी चीज़ खा लिया, फ्रूट खा लिया, या कोई खट्टी इमली वगैरह ऐसी चीज़ें खा ली बनी हुई, तो वो खाने से इंसान को उसी वक्त पानी पीने से खांसी हो जाती है। और खांसी जो है इतनी शिद्दत अख्तियार कर जाती है कि इंसान जो परेशान हो जाता है और खांसी कर करके उसका हाल बुरा हो जाता है और आंखों में पानी आ जाता है, सर में भी दर्द हो जाता है। कोई खांसी की आवाज़ से सर में भी दर्द होता है और खांसी की वजह से इंसान के मैदे में पेट में हर चीज़ के खिंचाव होता है। तो उस मर्ज़ को दूर करने के लिए मैं जो आपको नुस्खा बता रही हूँ वो मैं ये आप देख सकते हैं। देखें ख़वातीन नज़रान, ये जो मैं आपको दिखा रही हूँ नुस्खा, ये आप इस्तेमाल करें। ये बहुत आसानी से आपको पंसारी की दुकान पे ये चीज़ें मिल जाएंगी दोनों। और ये मेथी दाना है, देखें ख़वातीन नज़रात, ये जो मेथी दाना है ये हम अचार में भी इस्तेमाल करते हैं और अपने सालन में, अपने खाने में रोज़ाना हम इस्तेमाल में लेते हैं। और ये जो है इस मेथी दाने के बहुत से फ़ायदे भी हैं और इसके जो है इनके खाने से इंसान के जो वज़न, जो पेट में जो हर किस्म की जो बीमारी है वो भी दूर होती है। और खांसी के लिए तो ये बेस्ट नुस्खा है। दूसरी बात ये है कि ये जो मेथी दाना है आपने इसको क्या करना है, ये मेथी दाना लेना है आपने। और ये आपने देखें आप नाज़रीन, ये मुलट्ठी है। ये जो मुलट्ठी है आपने इस मुलट्ठी के छोटे छोटे टुकड़े करने हैं। आपने एक ही ये इतना बड़ा पीस ले लिया मुलट्ठी का, आपने इसके टुकड़े करके आपने मुलट्ठी को, ये मुलट्ठी आपको पान वाली की दुकान से मिल जाएगी, आपको पंसारी की दुकान से भी मिल जाएगी ये मुलट्ठी। तो आपने इस मुलट्ठी को के टुकड़े करके आपने 1 गिलास 1.5 गिलास पानी लेना है। उसके अंदर आपने ये 2 चम्मच आपने ये मेथी दाने के डालने हैं, 2 चम्मच, और एक ये टुकड़े के पीस करके आपने पानी में डाल देने हैं। इनको जब आप अच्छी तरह उबाल लेंगे, इनका अच्छी तरह जो है वो रंग निकल आएगा, इसका असर निकल आएगा मुलट्ठी का पानी में पकने के बाद। 1.5 गिलास पानी में जब आपका 1 कप रह जाए तो वो आपने पानी के कप को छान के आपने कप में डाल लेना। जिस तरह आप चाय पीते हैं उस तरह आपने, आपका मुनासिब समझे तो ये मुलट्ठी वैसे भी मीठी होती है, इसमें जब इसका रस निकलेगा तो आपका वो जो पानी होगा रस निकल आएगा तो इसका पानी थोड़ा मिठास में आ जाएगा। अगर आप और मज़ीद भी चाहें तो आप इसमें थोड़ी सी मिश्री या चीनी थोड़ी सी मिला के अपने इसमें जायका जैसे आप खाना चाहें आप उसको चीनी मिला के या मिश्री मिला के आप पानी में हल करके आप कावे की तरह ये मरीज़ को दें जिसको खांसी है। उसको नज़ला, ज़ुकाम, खांसी ये जो आती है, छींकें आती हैं, उससे मरीज़ को बहुत फ़ायदा होगा। आपको आप ये 1 कप सुबह बना के दें मरीज़ को, एक शाम को रात को सोते वक्त खाना खाने के बाद जब वो सोने लगे तो उस वक्त आप मरीज़ को ये गरम गरम जितना वो पी सके, 1 कप पी लगे, आधा कप पिए, 1.5 कप पिए, जितना उसका दिल चाहे जितना ये देंगे आप उतना मरीज़ को फ़ायदा होगा। खांसी के लिए ये बेस्ट नुस्खा है और ये बहुत लोगों ने आजमाया है नाज़रीन, और ये बहुत फ़ायदेमंद है। और ये मेरा आजमाए हुए नुस्खे होते हैं जो मैं आपको बताती हूँ, मैं अपने बच्चों को भी देती हूँ, उनको भी ये फ़ायदा होता है। और ये घर में हमेशा आपको ये चीज़ें होनी चाहिए घर के अंदर। अगर घर में चीज़ें मौजूद होंगी तो ये आप उसी वक्त बना के मरीज़ को दे सकते हैं। डॉक्टर के जाने से पहले आपको ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी कि आप डॉक्टर के पास जाएँ, उनके जाने से पहले आप ये चीज़ें घर में होंगी तो आप उसी वक्त बना के आप दे सकते हैं। आप मेरी वीडियो को लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं, मुझे बहुत खुशी होती है। और आप दूसरों को भी बताते हैं और दूसरे उनको भी फ़ायदा होता है, तो ये भी एक सवाब का काम है। जो आपको जो चीज़ आपको अपने फ़ायदा किया, आपने आपको फ़ायदा मिला इन चीज़ों से, तो आप जब दूसरों को बताते हैं तो उनको फ़ायदा होता है, तो वो लोग बहुत खुश होते हैं और उनकी बीमारी भी दूर हो जाती है। तो मैं अल्लाह ताला के आगे दुआ गो हूँ, अल्लाह ताला आपको सेहत दे और आप ये मेरा नुस्खा ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा, आपको फ़ायदा होगा। अपनी बाजी परवीन को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।